हिमाचल का एक ऐसा मंदिर जहां पर लोग कदम रखने से भी डरते हैं और मृत्यु के बाद आत्मा सबसे पहले इसी स्थान पर आती है। 100 दिन 100 मंदिर की इस सीरीज में आज हम बात करेंगे भरमौर में स्थित यमराज के मंदिर की। कहा जाता है कि यमदूत आत्मा को सबसे पहले यहीं लाते हैं और यमराज तय करते हैं कि आत्मा स्वर्ग जाएगी या नरक। ये मंदिर करीब 1400 साल पुराना है और यहाँ पर 84 रहस्यमयी मंदिर स्थित है। मंदिर में एक खाली कमरा है जिसे चित्रगुप्त का कमरा बताया जाता है, जहाँ चित्रगुप्त आत्मा के कर्मों का लेखा जोखा लिखते हैं। कहा जाता है कि इस मंदिर में 4 अदृश्य द्वार हैं जो सोने, चांदी, तांबे और लोहे के बने हैं। मंदिर के साथ में ही 2.5 सीढ़ियां हैं जिसे स्वर्ग जाने का रास्ता बताया जाता है। हमारा हिमाचल अनेक रहस्यों से भरा हुआ है। ऐसे और रहस्यों को जानने के लिए देवभूमि सीक्रेट्स को जरूर फॉलो करें।